हेलो गाइस, तो आज सुबह उठ के मैं पढ़ने के लिए बैठ जाती हूँ। आज मैंने दिन में टोटल 8 to 9 आवर्स स्टडी किया है। एग्जाम अभी बहुत पास में है तो ज़्यादा पढ़ाई पे कंसंट्रेट कर रही हूँ। देखते देखते लंच का टाइम हो जाता है और लंच करके जब मैं उठती हूँ तो इतना अंधेरा हो जाता है बारिश की वजह से। भाई साहब, लाइट चालू करके फिर पढ़ना पड़ता है। इतना नींद भी आता है, मौसम अच्छा हो जाता है तो। और इतने जोर की बिजली कड़क कर रही थी भाई साहब, पूछो मत। कार के सायरन बजने लग रहे थे। गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, मुझे सपोर्ट करो ताकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे व्लॉग्स डालते रहूँ। मेरे व्लॉग्स को लाइक करो और कमेंट करके बताओ कि मेरे व्लॉग्स कैसे लग रहे हैं आपको। लाइव स्टडी विथ मी भी स्टार्ट कर दिया है मैंने। प्लीज़ गाइस मेरे सेशन को ज्वाइन करो, हम वहाँ पर बहुत सारी बातें करेंगे। फिर शाम हो जाती है तो फिर मैं पिकअप करने के लिए चले जाती हूँ। बारिश हो रही रहती है इसलिए संभाल के थोड़ा चलाती हूँ स्कूटी। और फिर बाद में घर पे आकर खाना बनाकर खा लेती हूँ। बाय, लाइक शेयर सब्सक्राइब।